वाह बच्चों, ये देखो यहाँ पर कितनी सारी ट्रक मिट्टी से भरी हुई है और जेसीबी रखी हुई है। चलो जल्दी से मिट्टी को खाली करके देखते हैं। चलो ये ट्रक सारी हम घर ले जाएंगे। ओ नो, अरे ये देखो ये क्या है, चलो इसे वॉश करते हैं। ओ वाह, ये देखो ब्लू कलर का जेसीबी और कितना सुंदर है। अरे यहाँ तो ट्रक के अंदर देखो कितने सारे खिलौने हैं। ओ ये क्या हो सकता है? अरे बच्चों ये तो पिचकारी है, गन। वाह, आज तो मजा आ गया। हमें ट्रक के अंदर से देखो खिलौने मिल रहे हैं। देखो बच्चों ये क्या हो सकता है? वाह, ये देखो ये तो फायर ट्रक है। वाह, यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं और देखते हैं हमें क्या मिलता है। ओ ये क्या है बच्चों? ओ ये देखो ये तो छोटा जेसीबी है और कितना सुंदर है। अरे बाबा रे, ये देखो आज तो मजा आ गया। ये देखो बस, वाह ब्लू कलर कितना सुंदर है। अरे लगता है हमारा ट्रक तो खाली हो गया। चलो इसे अच्छे से वॉश कर देते हैं। देखो, वाह। अरे बच्चों ये देखो ये ट्रक कितना सुंदर दिख रहा है। चलो अब जल्दी से इस वाले ट्रक की मिट्टी को खाली करते हैं। अरे हाँ, अरे ये देखो इस ट्रक में भी कितने सारे खिलौने हैं। अरे ये देखो हमें तो यहाँ पर डंपर ट्रक मिला। वाह, और देखते हैं हमें इसमें से क्या मिलता है। अरे ये क्या हो सकता है बच्चों? वाह, ओ माय गॉड, ये तो जेसीबी है और कितने छोटे छोटे सुंदर सुंदर खिलौने हैं। ओ वाह, अरे ये तो फ्यूल टैंक गाड़ी है। देखो कितना सुंदर है। देखो आज तो बच्चों हमें यहाँ बहुत सारे खिलौने मिले। अरे ये क्या हो सकता है? अरे ये तो जेसीबी है। देखो कितनी सुंदर जेसीबी है। और देखते हैं बच्चों हमें यहाँ से क्या क्या मिलता है। अरे ये क्या हो सकता है, जल्दी से बताओ बच्चों। अरे ये तो रोड रोलर है और ये बहुत ही सुंदर है। और देखते हैं, लगता है हमारा ट्रक तो खाली हो गया। चलो बच्चों इसे वॉश करते हैं। आप लोग जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर दो। हमें तो आज यहाँ बहुत सारे खिलौने मिलने वाले हैं। अरे लेकिन बच्चों ये देखो इस ट्रक में हमें क्या मिलने वाला है। वाह, ये क्या हो सकता है? अरे बच्चों ये देखो ये तो येलो कलर का मिक्सर ट्रक है। वाह, और देखते हैं हमें इसमें से क्या क्या मिलता है। अरे ये क्या है, वॉश करके देखते हैं। वाह, ये तो जेसीबी क्रेन गाड़ी है। देखो कितनी सुंदर है। ओ आज तो हमें नए नए बहुत सारे खिलौने मिले। लेकिन बच्चों ये तो बहुत बड़ा खिलौना है। ये क्या हो सकता है? ओ ये तो रोड बनाने वाली गाड़ी है। देखो जेसीबी। वाह, और देखते हैं ये क्या हो सकता है। ओ बच्चों ये तो देखो रेसिंग बाइक है। वाह, ब्लू कलर। लगता है ट्रक हमारा फिर से खाली हो गया। इसे वॉश करते हैं। ये ट्रक कितना सुंदर लग रहा है। वाह, ब्लू कलर। चलो अब येलो कलर के ट्रक को खाली करके देखते हैं। देखते हैं इसमें हमें क्या क्या सरप्राइज मिलता है बच्चों। चलो जल्दी। अरे हाँ देखो इसमें तो जरूर कुछ है। चलो इसे वॉश करते हैं। ये क्या है? वाह, ये देखो ये तो येलो कलर का ट्रेन इंजन है। वाह, अरे बच्चों ये देखो ये क्या हो सकता है। चलो वॉश करते हैं। ओ ये तो कचरा गाड़ी है। देखो कितना सुंदर है। वाह, ओ ये तो कुछ ज्यादा ही बड़ा खिलौना है बच्चों। ये देखो ये तो ट्रैक्टर वाला जेसीबी है। वाह, अरे देखो आज तो हमें बहुत सारे खिलौने मिले। अरे ये क्या है? अरे बच्चों ये देखो ये तो फोर क्लिप गाड़ी है। देखो कितनी सुंदर है। वाह, अरे ये क्या हो सकता है? अरे बच्चों ये देखो ये तो आर्मी जीप है। देखो कितनी सुंदर है, फॉरेस्ट कार। वाह, और देखते हैं हमें क्या मिलता है। अरे हमारा ट्रक तो खाली हो गया। चलो इसे वॉश करते हैं। आज तो बच्चों हमें यहाँ ट्रक के अंदर से बहुत सारे खिलौने मिले। और ये देखो यहाँ पर कितनी सुंदर जेसीबी है। वाह, और ये देखो ये ट्रक है। ओ यहाँ तो एक और जेसीबी है। वाह बच्चों, बाय।